हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल शिवाय वे पर। तो दोस्तों आज हमारे पास है टीवीएस की स्टार सिटी और इसमें दिक्कत क्या आ रहा है। बाइक जब क्लच छोड़ के उठाने के लिए जाएंगे आप, तब बाइक में वाइब्रेट होगा, आगे पीछे करेगा बाइक। और साथ में बाइक जब रोड पे चल रहा है उस टाइम पे जब क्लच को दबा रहे हैं उस दौरान खट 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 करके आवाज़ आ रहा है, जैसा कि आपको लगेगा कि चेन के साइड से, चेन कवर से या रियर व्हील की तरफ से जो है ये खट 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 करके आवाज़ कर रहा है। लेकिन ये जो दिक्कत होता है ये होता है भाई बाइक के क्लच रिलेटेड। और क्लच में ऐसा क्या होता है कि ये जो नॉइज़ है ये आने लगते हैं, बहुत ही इरिटेटिंग साउंड है भाई। ठीक है, तो चलिए दिखाते हैं आपको। तो देखिए दोस्तों, ध्यान से देखिएगा, जितना ये एरो दिखा रहा है तो देखिए, जैसा कि ये क्लच हब जिस तरीके से लहर मार रहा है ऐसा लगेगा आपको कि हब जो है ये टेढ़ा हो चुका है। ठीक है, तो ये जो दिक्कत है ये तीन चीज़ों के कारण आते हैं। पहला चीज़, इनपुट शाफ्ट अगर टेढ़ा हो जाए तब ये दिक्कत आते हैं। दूसरा, क्लच हब में दिक्कत हो, हब टेढ़ा हो तब ये दिक्कत आता है। और तीसरा जो पॉइंट है ये भाई बहुत सारे मैकेनिक मिस कर देता है, ये है क्लच हब और इनपुट शाफ्ट के बीच में अगर ज़्यादा प्ले आ जाए तो नट को कसने की वजह से भी ये हब जो है एक साइड से टेढ़ा लगता है। तो ये तीन चीज़ों के कारण ये जो दिक्कत है ये आने लगते हैं। ठीक है, तो आपको सही कैसे करना है भाई, पहले आपको प्रॉब्लम को डायग्नोस करना पड़ेगा कि प्रॉब्लम कहाँ से है। हब खराब है तो हब चेंज करें, इनपुट शाफ्ट खराब है तो शाफ्ट चेंज करें। अगर दोनों के बीच में अगर गैप है तो एक वॉशर लगा के टाइट कर दीजिए, ये जो दिक्कत है ये बिल्कुल सॉल्व हो जाएगा। तो ये छोटी सी वीडियो में भाई ये जानकारी कैसा लगा है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। और ऐसे वीडियो पाने के लिए हमारे साथ जुड़े रहे, चैनल को सब्सक्राइब करके। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।